अगर बहुत आगे बढ़ना है तो जिंदगी में दो चीज याद रखना है। पहला कि 8 घंटा काम करने वाले से अपनी जरूरतें और खूब कुछ शौक पूरी हो जाएगी। अगर बहुत चाहते हैं आगे जाएं आप, बाकी पूरे खानदान और गांव में सबसे आगे जाएं तो 8 दूनी 16 घंटा के। और ये नहीं कंटिन्यू कोई टाटा से पूछ ले, अंबानी से पूछ ले, मोदी से पूछ ले, नीतीश कुमार से पूछ ले, किसी से भी पूछ ले, और ये 16 घंटा से कम काम किए हो कहेगा एकदम 16 घंटा। संडे के दिन तो